नमस्कार भाइयों, मैं हूं आपका भाई हरीश यादव। आज आपके लिए एक नया वीडियो लेके आते हुए आज के वीडियो में अपन बात करेंगे गाड़ी के केबिन साउंड के ऊपर। पिछले अपने वीडियो में लोगों ने कमेंट डाला था कि भाई केबिन की साउंड कैसी है गाड़ी की। कोई लोग, कुछ जो नए लोग गाड़ी ख़रीदना चाह रहे हैं वो पूछ रहे थे केबिन साउंड के बारे में मेनली। और एक भाई साहब उन्होंने आरपीएम के लिए भी पूछा था कितने आरपीएम पे कौन सा गियर लगाना चाहिए। वो भी अपन वीडियो बनाएंगे बाद में, लेकिन अभी आज के लिए अपना टॉपिक है केबिन साउंड। देखते हैं केबिन साउंड में होंडा ने जो नाम बनाया है कि केबिन साउंड में बहुत अच्छा काम है इनका, बिल्कुल साइलेंट कार्स हैं। वो देखते हैं आज कितने खरे उतरते हैं। तो भाइयों, ये था अपना होंडा अमेज का केबिन साउंड का टेस्ट। आपने भी वीडियो में देखा होगा। मुझे तो बहुत सही लगी कार, कोई खास साउंड था नहीं, सही चली है। एक टाइप से वही साइलेंट कार सी बोलेंगे। और ये भी ध्यान दे भाई, ये जो मैंने चलाई है गाड़ी ये है मैनुअल ट्रांसमिशन में, पेट्रोल में। कोई बाइक डीजल वाला होगा तो हो सकता है उसमें थोड़ी ज़्यादा साउंड आए, डीजल में नॉर्मली होती है ज़्यादा साउंड। तो पेट्रोल में तो कोई खास साउंड है नहीं, बहुत शानदार है। ठीक है भाई, चलो आप बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा वो वीडियो तो भाई चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और हो सके उतना शेयर कर दो। धन्यवाद भाई।